नाशपाती, आजकल विविध तरह के नाशपातियाँ आती हैं, बब्बू गोसा है और नाग है। इस तरह की जितने भी जो प्रजाति के फल हैं, ये सब हमको कफ को बढ़ाने वाले होते हैं। उन फलों के कफ को रोकने के लिए कहा कि फिर वही बात, आयुर्वेद के जो मसाले हैं, जिसमें त्रिकुटा पड़ा हुआ है, लवण भास्कर पड़ा हुआ है, जिसके अंदर थोड़ी तीक्ष्ण जो कटु रस युक्त जो पदार्थ हैं, उन पदार्थों को डाल करके लहसुन या काली मिर्च के साथ में उसका यदि आप सेवन करते हैं तो वो निश्चित रूप से वो आपके लिए आपके कफ का शमन करेगा, उसका आप सेवन कर सकेंगे। परंतु जो नाशपाती प्रजाति के फल हैं उनको रात को बिल्कुल भी ना खाइएगा, क्योंकि वो कफ को बढ़ाते हैं, इसलिए सावधान रहिएगा।